खते चलते ने मुंड तो जटां दे पुत ने शहर तेरे भावें साडा नाम पुछ ले ना चलदा ए टॉप उत्ते तेरा यार उतो मोटे नाल मोटा जोड़ खड़े यार नी मेरे डब बत्ती बोर थले काली कार डब बत्ती बोर थले ओ मेरे डब बत्ती बोर थले काली कार डब बत्ती बोर थले काली कार। जी अस्सलाम वालेकुम, ये नवैद से फ्रॉम Greenery। ये हमारा जीप का ट्रैक है। अभी हम जो है वो आगे अरंकेल के लिए निकल चुके हैं। हमारी ये जीप्स जो है वो केल तक हमारे साथ है। ये शारदा का एक ब्रिज है, शारदा क्रॉस करने के बाद केल की तरफ जाते हुए यहाँ पे एक पोस्ट आर्मी थी, यहाँ पे चिकन थी। उसके बाद यहाँ से ऊपर जलखाट जो है वो टोटल 42 किलोमीटर है। आराम से बंदा यहाँ से जा सकता है।